इंसान रजाई में लिपटा हुआ, नाक बह रही है, गले में गर्म पानी की बोतल। जब खांसी बोलती है ख ख ख, नाक बहती है ऐसे जैसे वाटरफॉल, और बुखार कहता है तू आराम कर बस। सब समझ जाओ, वायरल का सीजन चालू है। वही इंसान काटा पीते हुए, लेकिन डरने की जरूरत नहीं। काटा पियो, आराम करो, और सबसे जरूरी मम्मी की बात मानो। एंड में इंसान थोड़ा बेहतर महसूस करते हुए बुखार आया है, हिम्मत नहीं आ रही है।